यहाँ सब भूतिया साया है, इसलिए कोई कुछ नहीं बोल पाता है। किंतु लड़के ने देखा कि नूडल्स हवे में ऊपर जा रही है और आगे वाले टेबल से मोमोज भी हवे में ऊपर उड़ रहे हैं और कुछ ही क्षण में टीवी बंद हो गई। लड़का थोड़ा कैजुअल हुआ और उस आदमी को देखा कि मसाला ऊपर उड़ता ही जा रहा है। तभी अचानक से लड़के का खिलौना भी हवे में ऊपर उड़ने लगा, तो लड़के ने उसे सीरियसली होकर पकड़ लिया। लड़के ने देखा कि कार के अंदर भी हलचल होने लगी है, तो आदमी ने बीच सड़क पर कार से उतरकर देखने की कोशिश की, तो पता चला लाखों की संख्या में जाम लगा है और बचने का कोई आदमी क्या करे जिससे बाहर निकल जाए। बहुत अधिक जाम लगा है और वह से निकलना मुश्किल है, क्योंकि वहाँ आ चुका था दानव और दानव ने पूरे शहर को घेर लिया था। तभी लड़के की फट गई और वह डर गया। लेकिन ये आदमी ने तो वीडियो बनाना शुरू कर दिया। इन सभी लोगों को पता नहीं था कि यह दानव चीजों के साथ साथ सब कुछ खा जाएगा और चीजें धीरे धीरे बादल की तरह से दानव के मुंह में जाने लगी।